हे गाइस, वेलकम टू टेक्नोजल। गाइस, क्या आपको गेम्स खेलना पसंद है? खासकर ड्राइविंग करने वाला गेम्स, जैसे कि ट्रेन हो गया, बस हो गया, ट्रक हो गया। ऐसा ड्राइविंग करने वाला गेम्स खेलना आपको पसंद है और इस तरह की गेम्स को खेलकर आप कुछ नया और बेहतरीन एक्सपीरियंस करना चाहते हो तो इस वीडियो को एंड तक देखना। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैंने एक ट्रेन ड्राइविंग ऐप के बारे में बताया है जिसे खेलकर पर्सनली मुझे बहुत अच्छा लगा। तो दोस्तों, इस गेम में आप इंडियन ट्रेन्स को ड्राइव कर सकते हो इंडिया के हर एक स्टेट्स पर। जैसे कि वेस्ट बंगाल हो गया, एमपी, यूपी, वहाँ का जो रेल सर्विस है वहाँ पर आप इस गेम गेम पर ट्रेन को ड्राइव कर सकते हो। इस गेम का खास बात क्या है, इस गेम में बहुत सारा कैमरा एंगल दिया गया है जिससे कि आपको अलग अलग व्यूज़ का एक्सपीरियंस मिल जाएगा। गेम का ग्राफिक्स भी बहुत अच्छा है, साथ ही साथ इसका जो कंट्रोल है वो भी बहुत ही सिंपल है। तो इस गेम में आपको क्या करना होगा, इस गेम में आपको अलग अलग सीजन्स देखने को मिलेगा। कुछ सीजन्स में अलग अलग स्टोरीज दिया जाएगा। पहले आपको स्टोरीज को व्यू करना होगा, उसके व्यू करने के बाद आपको एक टास्क दिया जाएगा ट्रेन ड्राइविंग करने का। उसके बाद आपको उस टास्क को कंप्लीट करना होगा। जब आप उस स्टोरी का टास्क को कंप्लीट कर लोगे तो दूसरा जो स्टोरी है वो ओपन हो जाएगा। फिर आप नेक्स्ट लेवल पे जा सकते हो। ऐसा करके आप एक स्टोरीज़ को देखकर टास्क कंप्लीट करते करते एक सीजन्स को कंप्लीट कर सकते हो। उसके बाद अगले सीजन्स में जा सकते हो गेम का। और एक चीज़ जो मुझे बहुत अच्छा लगा वो है ये ट्रेन जब कोई भी इंडिया का फेमस टूरिस्ट स्पॉट से गुजरेगा तो उस प्लेस का जो ब्यूटी है, उसका जो डिटेल्स है वो आपको बता देगा ये गेम। तो दोस्तों, इस गेम का नाम है इंडियन ट्रेन स्टिमुलेटर, जिसका साइज़ है 108 MB। ये एक ऑनलाइन गेम है। इसे आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हो, मैं डिस्क्रिप्शन पर लिंक दे दूँगा। तो चलिए दोस्तों, अब एक छोटा सा क्लिप देख लेते हैं, उसके बाद आप खुद ही डिसाइड कर सकते हो कि इस गेम को खेलना है या नहीं। Yes, the art director and her team were working all night and it is finally ready. Are they shooting a song or a dance sequence? It doesn't matter what they are shooting. Yes, Manohar ji. Can we start? Yes, take the train to the shooting spot and usually to the right. Are you the driver? Yes, I am the loco pilot. Are you confident you can do this? Yes. Then let's go. We need to wrap up before we lose the light. Lights, camera, action.
तो दोस्तों ये है आज की वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके बताओ, और किस टॉपिक पर आप वीडियो देखना चाहते हो वो भी मुझे कमेंट कर सकते हो, और मुझे कमेंट करके बताना कितनों ने इस गेम को पहले से ही खेल रखा है और कितना अब इस गेम को खेलना चाहते हो इस क्लिप को देखने के बाद। आप और कौन सा टॉपिक पर वीडियो देखना चाहते हो वो भी कमेंट करके पूछ सकते हो। उसके अलावा मेरा ऐप में ट्विन क्राफ्ट से रिलेटेड बहुत सारा वीडियोस अवेलेबल है जिसे आप देख सकते हो, ठीक है। जस्ट वो आपका वीडियो बनाने में बहुत हेल्प करेगा ट्विन क्राफ्ट ऐप पर। वो क्या है, एक कार्टून मेकिंग ऐप है, ठीक है। तो दोस्तों मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन टेक केयर, थैंक यू सो मच।